गले में अगर खराश हो, गला बैठ गया हो, गला दुखता हो, तो सोने के पूर्व 4-6 दाना काली मिर्च और बतासा अगर न उपलब्ध हो तो मिश्री का भी प्रयोग कर सकते हैं। लेकर उसे धीरे धीरे चबाकर निगलें और कुछ देर तक पानी नहीं पिए। अगर पानी पीना भी हो तो गर्म पानी पिए। कुछ दिन यह औषधि लेने के बाद गला की बीमारी खत्म हो जाती है, आवाज़ ठीक से निकलता है, सारी परेशानी दूर हो जाती है।